नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है करियर सेलेक्ट पे। मैं हूं आपका करियर गाइड राजन सिंह और आज हम बात करेंगे रेलवे के अंदर एक पोस्ट है जिसका नाम है टीटी। तो जनरली हम उसे टीटी कहते हैं, लेकिन वो टीटी नहीं होता, वो टीटीई होता है, यानी ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर, या टीटीआई भी कहते हैं, ट्रैवलिंग टिकट इंस्पेक्टर, या टीसी भी कहते हैं, यानी टिकट कलेक्टर। तो ये सारे नामों से हम उसे जानते हैं और इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए करियर की टिकट से सही स्टेशन तक पहुँचते हैं। रेलवे अपने जॉब को 4 कैटेगरी में डिवाइड करता है, ग्रुप ए, ग्रुप बी, ग्रुप सी एंड ग्रुप डी। तो ग्रुप ए एंड बी के अंदर आपके गेजेटेड ऑफिसर्स होते हैं, ग्रुप सी एंड डी के अंदर आपका क्लरिकल स्टाफ सुपरवाइजर एंड स्किल्ड लेबर्स होते हैं। तो आपका ये जो वैकेंसी है ये ग्रुप सी के अंदर आती है। तो आइए अब बात करते हैं कि इस वैकेंसी को कैसे जानते हैं, रेलवे में कैसे निकलती है। तो रेलवे में इसको पहले जो है टीटीई नाम से निकाला जाता था या टीसी के नाम से निकाला जाता था। अब जो है पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ, अब इसका नाम जो है कमर्शियल कम टिकट क्लर्क कर दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि जो वो सारे टिकट क्लर्क जो होते थे, जो पहले आपके रिजर्वेशन में काम आते थे, आप लाते थे, लाइन में लगते थे और उनसे टिकट लेते थे, तो वो वाले क्लर्क जो है अब उनकी रिक्वायरमेंट कम हो गई है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि सारे लोग ऑनलाइन बहुत अपडेट हो गए हैं, वो सारी चीज़ें ऑनलाइन ही बुक कर लेते हैं, तो उनकी रिक्वायरमेंट कम हो गई है। तो उनको रेलवे कहाँ यूज़ करे, तो उनको एज ए टीटी या टिकट कलेक्टर एज ए यूज़ करता है। अब टीटीई और टीसी, इसके बीच डिफरेंस क्या है, तो इसके बीच थोड़ा सा ही डिफरेंस है। टीसी जो है आपका टिकट कलेक्टर होता है, ये प्लेटफॉर्म पे टिकट चेक करता है, प्लेटफॉर्म टिकट्स वगैरह देखता है, आपका जो भी पैसेंजर आपका दे जा रहा है उसको चेक करता है कि उसके पास टिकट है कि नहीं। और टीटीई जो है वो ट्रेवल करता है, ट्रेन के साथ जाता है और बोगी में आपकी टिकट चेक करता है। तो इन दोनों का रोल बस इतना सा ही डिफरेंस है, बाकी दोनों का काम है टिकट को चेक करना। ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि इंडियन रेलवे चाहती है कि आप टिकट खरीद के जाएं। अगर आप खरीद के नहीं जा रहे टिकट तो रेलवे को काफ़ी लॉस होगा, तो इसीलिए पोस्ट है। तो आइए जानते हैं कि मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है इस पोस्ट के लिए। पहले वैकेंसी का नाम टीटी जब हुआ करता था तो मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th पास विद 50% हुआ करता था, लेकिन अब इस पोस्ट का नाम भी चेंज हो चुका है तो क्वालिफिकेशन भी चेंज हो चुकी है। अब 12th पास होना मिनिमम रिक्वायरमेंट है और उसके साथ आपको 12th में 50% होना भी मिनिमम रिक्वायरमेंट है। और ये मिनिमम रिक्वायरमेंट 50% की सिर्फ जनरल क्लास के ऊपर है। अगर आप SC ST या एक्स सर्विस मैन हैं तो अगर आपके 50% नहीं भी हैं तब भी आप जो है आवेदन दे सकते हैं। उसके बाद अगर एज की बात करें तो एज आपकी 18 से 30 वर्षों के बीच होनी चाहिए। और अगर आप जो है SC ST हैं तो आपके लिए 5 साल का एज रिलैक्सेशन है। अगर आप एक्स सर्विसमैन OBC हैं तो आपको 3 साल का एज रिलैक्सेशन है। और इसके फिजिकल स्टैंडर्ड का भी क्राइटेरिया है जो कि हम आगे जानेंगे, क्योंकि इसके अंदर आपका मेडिकल टेस्ट भी होता है। अब बात करते हैं कि ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है और इसके अंदर रिक्रूटमेंट का प्रोसेस क्या है, क्योंकि कंपटीशन बहुत सारा है। तो रेलवे ने रिक्रूटमेंट का प्रोसेस ऐसे रखा हुआ है कि 33% लोग जो है प्रमोशन से आएंगे, 17% जो रेलवे के अंदर होंगे ग्रुप डी, उनका टेस्ट लिया जाएगा, उनका वैकेंसी फुलफिल की जाएगी और 50% ही डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा। तो कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए अगर 2500 पोस्ट निकली तो सिर्फ 1250 लोग जो एक्सटर्नल जो रेलवे में काम नहीं करते, 12th पास हैं और एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हैं, उनका रिक्रूटमेंट होगा। सबसे पहले 33% को जानते हैं वो कौन लोग हैं। तो 33% रेलवे के अंदर जो ग्रुप डी के अंदर हैं और उनका अब प्रमोशन पेंडिंग है तो उनको पहले फुलफिल किया जाएगा, उनको आगे बढ़ाया जाएगा, उनको टीटी बनाया जाएगा। उसके बाद अगर बात करें 17% की, तो वो सारे लोग जो पढ़ाई अब कर चुके हैं, ग्रुप डी में हैं, उन्होंने भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल कर दिया और मिनिमम 2 ईयर्स ऑफ सर्विस कर लिया। तो उसके बाद उनका एक रिटन टेस्ट होता है 85 मार्क्स का, 85 मार्क्स का, और 15 मार्क्स उनका जो प्रीवियस 2 ईयर्स का जो वेटेज है उसको दिया जाता है। और उसके बेसिस के ऊपर 17% जो पोस्ट है वो उनके थ्रू भरी जाती है और बाकी बची हुई 50% पोस्ट बाहर के लोग, यानी एक्सटर्नल रेलवे से बाहर जो रेलवे में नहीं है, काम नहीं कर रहे, अभी 12th पास किए हैं या ग्रेजुएट हैं, ये सारी क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं, तो उनका रिक्रूटमेंट होता है, उनका रिटन टेस्ट होता है। तो उस रिटन टेस्ट के बारे में हम आगे जानते हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं उन 50% लोगों के लिए जो कि रेलवे में आना चाहते हैं, जो कि पहले से रेलवे में नहीं है और आना चाह रहे हैं, उनका सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे पहले रिटन टेस्ट होता है। तो रिटन टेस्ट के अंदर जो है आपके पास एक पेपर आता है। पहले ये पेन एंड पेपर बेस्ड होता था, अब ये कंप्यूटर बेस्ड कर दिया गया है। इसके अंदर आपके पास 150 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा जिसके अंदर आपको जनरल नॉलेज, इंग्लिश, GK एंड मैथ्स, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 150 मार्क्स का पेपर होगा, 1-1 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, 150
150 क्वेश्चन होंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होंगी और ये ऑब्जेक्टिव टाइप होगा जिसमें से 4 में से किसी एक को टिक करना होगा। ऐसा एक पेपर होता है और इस पेपर को आपको पास करना होता है। उसके बाद आपका एक इंटरव्यू स्लैश आप कह सकते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइप का प्रोसेस होता है, जिसमें आपका 10th 12th की मार्कशीट, आपका ओरिजिनल नेम, सारी चीज़ें मैच की जाती हैं। तो ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि जब भी आप ये ऑनलाइन फॉर्म भर रहे होंगे तो आपका नाम ज़रूर ध्यान से भरिएगा, ये सारी चीज़ें डिटेल ध्यान से भरिएगा। कोई भी मिसमैच अगर होता है आपके डॉक्यूमेंट में और आपके नाम जो आपने ऑनलाइन भरा था तो आप वहाँ पर डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। तो इसके बाद आपका जब ये इंटरव्यू या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाता है तो उसके बाद आपका एक मेडिकल प्रोसेस होता है। मेडिकल के अंदर जनरली आपके आई साइट के ऊपर ध्यान दिया जाता है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आप नियर साइटनेस और फार साइटनेस क्या होनी चाहिए। सो ये सारा प्रोसेस आपका कंप्लीट करने के बाद आपको 1 महीने की ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है, जिसके दरमियान आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताई जाती हैं। टिकट कैसे चेक करना है, कैसे पैसेंजर से डील करना है, अगर कोई टिकट अनअलॉटेड है तो कैसे अलॉट करना है, कौन सी आपके पास बुकलेट होती है, अगर फ़ाइन लेना है तो कैसे लेना है, क्या प्रोसीजर होते हैं, सारा आपको रिपोर्ट, हिस्ट्री बुक आपको पढ़ाई जाएगी रेलवेज़ के बारे में और सिखाया जाएगा। और इसके बाद एक छोटा सा एग्ज़ाम होता है जिसके बाद आपको रेगुलर जो है ट्रेन पर भेजा जाता है टिकट के लिए। तो इस दरमियान जो है आपको जो है 20 से 22 हज़ार रुपये स्टाइपेंड मिलता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसके अंदर सिर्फ आपका बेसिक और डीएनएस अलाउंस मिल रहा होगा, बाकी सारे आपके पर्क्स नहीं मिल रहे होंगे। सो अब बात करते हैं आपके जॉब रोल की। तो इस जॉब का रोल जो है कमर्शियल कम टिकट चेकर है। तो इसके अंदर आपको क्या हो सकता है कि आपको इंक्वायरी काउंटर पे भी बिठाया जा सकता है, आपको रिजर्वेशन काउंटर पे भी बिठाया जा सकता है, आपको टिकट कलेक्टर यानी प्लेटफॉर्म पे जो लोग ट्रेन से आ रहे होते हैं उनकी टिकट आप चेक कर सकते हैं, जो लोग छोड़ने आए हैं उनकी प्लेटफॉर्म टिकट आप चेक कर सकते हैं। और जो मेन रोल होता है टीटी का वो तो आप जानते हैं कि बोगी के अंदर जाना है आपको, आपके पास एक लिस्ट होगी, आपको लिस्ट से मैच करना है कि वो सारे लोग आए हैं कि नहीं और टिक मार्क करना है और अपडेट करना है। मान लीजिए कोई सीट अगर अनअलॉटेड है, कोई नहीं आया और कोई वेटिंग में है तो आप जो है उसको अलॉट कर सकते हैं वो सीट। तो ये सारी पावर्स आपके हाथ में होती हैं, ऐसा आपको करना पड़ता है। और ये थोड़ा सा हेक्टिक शेड्यूल होता है क्योंकि आप रनिंग करते रहते हैं हमेशा, आपको जो है डे नाइट की बेसिस पे ड्यूटी लगाई जाती है आपकी, और आपके जो है 8 से 12 घंटे की ये ड्यूटी हो जाती है। तो रनिंग स्टाफ के लिए रेलवे ने रनिंग रूम बनाए हैं जहाँ आप जाके रिलीव करके थोड़ा आराम कर सकते हैं जब आपका नया टीटी जो है उस रूट पे आ जाता है। तो ये सारा प्रोसेस आपका चलता रहता है कंटिन्यूएशन में और धीरे धीरे आप जॉब के आदी हो जाते हैं। सो वो पल आ ही गया जो आपको बेसब्री से इंतज़ार रहता है कि जॉब में सैलरी क्या मिलने वाली है। तो सैलरी की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको 36 से 40 हज़ार रुपये के बीच आपकी सैलरी बनती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर आपका बेसिक पे है, फिर डीएनएस अलाउंस है, अगर आपने रेलवे से क्वार्टर नहीं लिया, हाउस नहीं लिया तो आपको एचआरए कॉम्पोनेंट भी मिलता है। उसके बाद आपका नेशनल हॉलीडे अलाउंस भी होता है। अगर समझ लीजिए कि कोई ऐसा दिन है जो कि नेशनल हॉलीडे है, जैसे कि गांधी जयंती हुआ 2 अक्टूबर, 15 अगस्त, इस दिन भी अगर आप काम कर रहे हैं तो उस दिन का आपको नेशनल हॉलीडे अलाउंस करके मिलेगा। उसके बाद आपका नाइट ड्यूटी अलाउंस होता है, अगर रात में आप काम करते हैं तो उसके बेसिस पे आपको नाइट ड्यूटी अलाउंस मिलता है। उसके बाद आपका ट्रैवलिंग अलाउंस मिलता है। तो ये सारे अलाउंसेज अगर मिला दिए जाएँ तो इसके बाद आपको 36 से 40 हज़ार शुरुआती दौर में मिलता है, जो कि 12 पास होने के बाद जल्दी जॉब पकड़ने के बाद बुरा नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करें आगे की फैसिलिटीज़ क्या है, तो आगे फैसिलिटीज़ ये हैं कि आप जो है मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेल कर सकते हैं रेलवे के। आपका जो नियरेस्ट डिपेंडेंट हैं उन सबका जो है रेलवे पास बन सकता है, तो आप फ्री में घूमने जा आ सकते हैं। उसके बाद आप रेलवे से जो है आप घर ले सकते हैं, उस घर में रह सकते हैं। आपका एचआरए कॉम्पोनेंट नहीं मिलेगा, लेकिन वो रेलवे के जो क्वार्टर होते हैं वो जनरली थोड़े सस्ते होते हैं। अगर आप सेम सिटी किसी महंगे शहर में हैं तो अगर उस आप घर में रहेंगे तो वो जो है ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो ये सारी फैसिलिटीज़ हैं। उसके बाद पेंशन में, नेशनल पेंशन स्कीम में जो है गवर्नमेंट जो है आपको पैसा डालती है, कुछ पैसा। तो अगर आप 60 साल के बाद रिटायर होते हैं तो आपको पेंशन भी मिलेगी। तो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं। सो अब बात करते हैं इस करियर के अंदर आपकी ग्रोथ कैसे हो रही होगी। तो सबसे पहले आप सीनियर बनते हैं, फिर हेड बनते हैं, फिर उसके बाद इंस्पेक्टर बनते हैं, उसके बाद आप चीफ इंस्पेक्टर बनते हैं। जैसे जैसे आप ग्रो करते हैं आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का दायरा बढ़ता जाता है और साथ ही साथ पैसे में भी बढ़ोतरी होती है। जनरली आप जो है 1 से 1.5 लाख के फिगर को क्रॉस कर जाते हैं। सो अब बात करते हैं करियर सेलेक्ट, यानी हमारा क्या मानना है इस करियर ऑप्शन के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात करें मिनिमम क्वालिफिकेशन की तो वो काफ़ी लो है। आप जल्दी इस करियर को जो है स्टार्ट कर सकते हैं और ये करियर जो है गवर्नमेंट जॉब है। तो
गवर्नमेंट में आपकी जॉब सिक्योरिटी होती है। जॉब सिक्योरिटी मतलब आपका पूरा 60 साल जो है आप सिक्योर रहेंगे। उसके बाद अगर बात करें कि अगर आप रिटायर होते हैं तो आपको पेंशन भी मिलती है। इसके साथ आपको आवास भी प्रदान किया जाता है सरकार द्वारा, तो आपके बाल बच्चे सारे सिक्योर्ड हैं, आपको घर के लिए इधर उधर नहीं देखना है। तो ये सारी फैसिलिटीज़ हैं। इसके बाद अगर बात करें तो आपको बॉडी के साथ ट्रैवल करना पड़ेगा, जो कि काफ़ी थकावट भरा होगा जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती जाएगी। इसके साथ अगर बात करें तो डेली आपको थोड़ी परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं, क्योंकि ट्रेन के अंदर हमेशा अच्छे लोग ही नहीं चढ़ते, बुरे लोग भी चढ़ते हैं, तो उनके साथ आपकी लड़ाई हाथापाई इस टाइप की बात तक आ जाती है। लेकिन वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितने कूल हैं, काम है, कंपोज्ड हैं, कैसे इन सिचुएशंस को हैंडल करते हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ते जाएगा तो ये सारी चीज़ें टैकल करना बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए। उसके साथ अगर बात करें तो आप ग्रो भी करते जाते हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ती जाती हैं। तो ओवरऑल ये जॉब काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सिक्योर्ड है, और यहाँ तक कि ग्रेजुएट लोग भी इसके लिए अप्लाई करते हैं। तो हमारा मानना ये है कि अगर 12th के बाद आपने गवर्नमेंट जॉब का टारगेट रखा हुआ है तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें पास कर सकते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात ये है दोस्तों कि इसकी वैकेंसी हमेशा रेगुलर नहीं निकलती, ये हमेशा 2-3 साल 4 साल ऐसे करके निकलती है। तो आप इसके भरोसे ही ना रखें, आगे भी अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करते रहें और दूसरे ऑप्शन भी देखें। और लेकिन जब भी ये ऑप्शन आपके सामने आए तो तुरंत इसका फॉर्म भरें और इसके लिए अप्लाई करें और इस जॉब में जाएं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और ऐसे ही बने रहें करियर सेलेक्ट के साथ नई नई वीडियो, नए नए करियर ऑप्शंस के बारे में जानने के लिए। तब तक के लिए आपको लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो में नए करियर ऑप्शन के साथ। तब तक मैं जा रहा हूँ, देखता हूँ कौन सा पैसेंजर बिना टिकट के ट्रेन में घूम रहा है।